उमर फरमाते हैं इतवाद रसूल रसूल ने बनाई अंगूठी चांदी की फकान फैद वो आपके पास रही तुम मकान अफियद बकर आपके इंतकाल के बाद अबू बकर बकरी के हाथ में आ गई भैद उमर और अबू बकर के इंतकाल के बाद जनाब उमर के हाथ में आ गई तुम मकान फेद उस्मान फिर उम्र की वफात के बाद उस्मान गनी के हाथ में आ गए हती वी बेर अरीस हत्ता के एक दिन वो अंगूठी गिर गई बेर अरीस में ये एक कुंवें का नाम है बर अरीस अरीस कुआ ये कुआ मस्जिद कुबा के करीब है मस्जिद कुबा के करीब एक बाग है उस बाग में यह कुआ था जिसका नाम बर अरीस था उस्मान स्मानी रज हो अपनी खिलाफत के छठे या सातवें साल में गालबन कुएं के मुंडेर पर तशरीफ रुमा थे और अचानक आप अंगूठी आपने उतारी और उससे आप खेलने लगे जैसे बंदा बेख्याली में अंगूठी घुमाता है या खेलता है तो उससे आप खेलने लगे तो इसी दौरान अंगूठी कुएं में गिर गई जिसका आपको बड़ा रंज हुआ बड़ा अफसोस हुआ आपने साथियों को तलब किया और तीन दिन तक कुएं का पानी आपने निकलवाया उस अंगूठी को तलाश करने के लिए हती के पूरा पानी इकलवा दिया गया मगर अंगूठी ना मिली अल्लाह तला की हिकमत है अंगूठी जब तक खोरा फैराशदीन के पास रही ये एक अमर मौज बरकत था और जनाब उस माने से जब तक उनके पास रही बरकत कायम रही और उसका गुम हो जाना कि फितनों के जहूर का साबित हुआ जैसे कि बाद ने मुल्क सलेमानी के जवाल का सबब या मशहूर वाकया उनके अंगूठे के गुम होना बयान किया और सैदान गनी के खिलाफ जो बगावत हुई जिसके नतीजे में उनकी शहादत तक वादे हुई उस किस्से से कबल की अंगूठी का गुम होना बयान किया है ये अंगूठी नबीर इस्लाम की बड़ी बाबरकत थी और अल्लाह तला अल्लाह के फैसले ये सब कुछ होना था जो कि हुआ अल्लाह की तब्दीर गारब आ गई अंगूठी गुम हो गई और कहते कि नक्श हो मोहम्मद रसूदल्ला उस अंगूठी का नक्श मोहम्मदुल्ला था तो वो गुम हो चुकी है अब अगर कोई बैरूबिया दावा करे कि अंगूठी महफूज है मौजूद है सब झूठी बात वही है जो हमने शुरू में अर्ज की कि अल्लाह के प्यारे पैगम्बर के दौर की कोई चीज़ बाकी नहीं कोई निशान ना आपकी टोपी ना आपकी पगड़ी ना आपका रुमाल ना आपका कोई लिबास ना कोई बर्तन ना कोई चोला कोई चीज़ बाकी नहीं ना कोई अंगूठी ना कोई बाल कोई चीज़ बाकी जो दावे हैं बिलासम है झूठे हैं सिर्फ मुसरफ कुरान है तो अगर मोहब्बत है नबी इस्लाम से क्या आपके दौर की जो यादगारें तो कुरान से पढ़कर क्या हो सकता है तो कुरान की तरफ है शौक और मोहब्बत अल्लाह के पैर पेगम्बर की महब्बत अपनी उम्मत को ये अमानत, है। कहा। नहीं अमानत है अमानत है मेरी इंतहाई भारी भरगम अमानत किताबुल्ल और आपकी सुन्नत तो इन बोझल अमानतों को अख्तियार करना चाहिए ना कि इस तरफ दौड़े भागे ना उनका कोई असल है ना कोई सन्नत है वक्त का जयाह पैसे का सिया हमारे पास अल्लाह के प्यारे पर उनके निशानी तरप तो फीक अम तरफ तो फीकुम तो दिल्लो है छोड़कर तो जा रहा हूँ उन्हें इख्तियार करो कभी गुमराह ना होगी किताबुल्लाह और अलैहि वसल्लम हमें उसी तरफ आना चाहिए और उसी को इख्तियार करना चाहिए वल्लाहु वल्ल तौफीक तो बारक